तो ये देखिए हमारे पनीर के बिल्कुल नए नाश्ते को, कितना ज़्यादा ये क्रिस्पी है और कितना ज़्यादा अंदर से सॉफ्ट है। ये बिल्कुल ऐसे ही टूट गया है, हाथ लगाने से ही टूट गया। अंदर से बहुत ज़्यादा सॉफ्ट है, बिल्कुल कॉटन की तरह। तो एक बार इसे बनाना तो बनता है ना। तो चलिए फिर वीडियो में प्रस्थान करते हैं। तो गाइस कैसे हो सर आशा करता हूँ कि बढ़िया हो गए। तो एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने मैं उपस्थित हूँ आज। और इस वीडियो में बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग रेसिपी मैं बनाने वाला हूँ। और जिसने भाई इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो या फिर कोई नया बंदा मेरे चैनल पे आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि मैं कुकिंग प्लस कॉमेडी वीडियोस लाता रहता हूँ। तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन भी दबा देना। उससे क्या होगा, आप मेरे सारे वीडियोस देख सकते हो सबसे पहले। ठीक है, सिंपली इस रेसिपी में बनाने वाला हूँ मैं पनीर कटलेट। आप उसे नया नाश्ता भी बोल सकते हैं। पनीर का नाश्ता, ग्रेटेड पनीर का एक नाश्ता बनाया जाता है, बहुत ही ईजी होता है और उसे चाय के साथ कॉफी के साथ खा सकते हैं। कटलेट्स को बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कुछ सब्जियां ली हैं। तो ज़रूरी नहीं है वही सब्जियां लो आप जो मैंने यहाँ पर ले रखी हैं। आप कोई भी सब्जियां ले सकते हो जो आपको पसंद होती हैं। तो यहाँ पर मैंने ज़्यादा सब्जियां नहीं ली हैं, बस थोड़ी सी यहाँ पर सब्जियां ली हैं। कैप्सिकम ली है थोड़ी सी मैंने, यहाँ पर मैंने अदरक लिया और उसे कद्दूकस में घिस लिया है थोड़ा सा। और यहाँ पर गाजर लिए मैंने, हरी मिर्चें ली हैं और थोड़ी सी लिए यहाँ पर प्याज। बस ये लिया मैंने। उसके अलावा यहाँ पर लिए मैंने 2 उबले हुए आलू। आलू क्या करेंगे, जो हमारे कटलेट्स होंगे उन्हें बिखरने नहीं देंगे और एक साथ उन्हें इकट्ठा करके रखेंगे। उसके अलावा मैंने यहाँ पर लिया है 100 से 120 ग्राम का पनीर, जो कि मैंने घर पर ही बनाया। आप बाहर वाला पनीर भी ले सकते हो। और एक चीज़ तो आपको लेनी ही लेनी है, जी हाँ, फ्रेश कटा हुआ धनिया। इससे आपकी जो कटलेट्स होंगे वो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया बनेंगे। सबसे पहले यहाँ पर मैं सब्जियों को रोस्ट करूँगा। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर एक फ्राई पैन लिया है और उसमें 2 टीस्पून तक तेल को गर्म कर लिया है। जैसे ही तेल गर्म हो जाएगा, जब भी आपको अदरक डाल देनी है घिसी हुई और उसके बाद डाल देनी है मिर्चें। तो इन्हें अच्छे से रोस्ट कर लेना है। और जैसे ही आपकी जो हरी मिर्चें हैं उनमें से जो आपके अंदर के बीज होते हैं वो बाहर निकलना शुरू हो जाए और अदरक की खुशबू आनी बंद हो जाए, तो आपको ये समझना है कि आपकी जो हरी मिर्चें और अदरक है वो बिल्कुल तैयार है। उसके बाद आपको दूसरी सब्जियां भी डालनी है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर डाल दिया कैप्सिकम और उसके बाद डाल दिए मैंने यहाँ पर गाजर। गाजर के बाद डाल दिए मैंने यहाँ पर प्याज। तो सारी सब्जियों को डालने के बाद इन्हें अच्छे से रोस्ट करना है। अब आपको थोड़ी सी मेहनत करनी है, इसे चलाते हुए रोस्ट करना है। ये मत समझना कि इन्हें ऐसे ही छोड़ देना है। बस इन्हें अच्छे से रोस्ट करना है मीडियम फ्लेम पर। हाई फ्लेम पर भी मत करना, नहीं तो आपकी जो सब्जियां वो जल जाएंगी। तो इन्हें पूरी तरह से कुक नहीं करना है, बस ऐसी 70 से 80% तक ही हमें इन्हें रोस्ट करना है। ज़्यादा रोस्ट करेंगे उससे आपका जो टेस्ट है वो ख़राब हो जाएगा, क्योंकि मेन के टेस्ट कटलेट का इसके अंदर से ही आएगा। तो इनका जो मॉइस्चर है वो उड़ाना है हमें, जो इनका हल्का हल्का सा पानी है ना वो उड़ाना है हमें। तो ज़्यादा बस आप जैसे ही ये ट्रांसपेरेंट हो जाए सारी सब्जियां, तो ये समझना आपकी जो स्टफिंग है वो बिल्कुल तैयार है। बस गैस बंद करिए और आ जाइए। तो यहाँ पर जो पनीर है, पनीर में ही यहाँ पर डाल रहा हूँ मैं यहाँ पर आलू। उसके बाद डाल रहा हूँ मैं 2 टीस्पून तक अरारोट। ये इसे जोड़कर रखने का काम करेगा। उसके बाद डाल रहा हूँ ½ टीस्पून चाट मसाला, ½ टीस्पून अमचूर और ½ टीस्पून ही रोस्टेड जीरा पाउडर, यानी कि भुने हुए जीरे का पाउडर। उसके बाद थोड़ी सी मैंने यहाँ पर कोरिएंडर लीव्स यानी कि फ्रेश कटा हुआ धनिया डाला है। उसके बाद जो हमने स्टफिंग मतलब सब्जियां भुनी थी, रोस्ट करी थी, वो डाल दी है और फिर इसे अच्छे से मिलाना है। एक डो की तरह इसे फॉर्म कर लेना है। सारे जो आलू हैं मतलब अच्छे से मिलाना, बिल्कुल हाथों का इस्तेमाल करते हुए। और हाँ, एक चीज मत भूलना, जो मैं यहाँ पर भूल चुका हूँ, नमक ज़रूर डाल लेना। यहाँ पर मैं नमक डालना भूल चुका था, तो नमक डाल लेना, उससे तो टेस्ट बिल्कुल आएगा ही नहीं। तो नमक डालने के बाद इसे अच्छे से मसल लेना और मिक्स कर लेना, ताकि जो सारे इंग्रेडिएंट्स हैं, मसाले हैं और जो हमने आलू डाले हैं, पनीर है, वो अच्छे से मिक्स हो जाए और जो हमारे कटलेट्स हैं वो अच्छे से फॉर्म हो। तो अच्छे से मसलते हुए इसका एक डो बना लेना है, जैसे हम आटा गूंथते हैं उसी तरह से। तो जब ये इस तरह से मिक्सचर यहाँ पर जुड़ने लगे तो आपको समझ जाना है कि ये बिल्कुल तैयार है।
तो उसके बाद हम कटलेट्स बनाते हैं। तो कटलेट्स बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ब्रेड क्रम्ब लिया है और लिया है थोड़ी सी स्लरी जो कि मैंने अरारोट से बनाई है। तो उसके बाद थोड़ा सा यहाँ पर आपको मिक्सचर लेना है और इस तरह से गोल जैसे टिक्की बनाते हैं उसी तरह से बना लेना है। तो इसकी जो साइड की एजेस हैं उन्हें इस तरह से टैप करते हुए प्लेन कर लेना है। उससे क्या होगा, आपकी जो ये कटलेट्स हैं वो दिखने में बहुत बढ़िया लगेंगे। उसके बाद क्या करना है, आपको स्लरी में इसे डिप करना है और जो ब्रेड क्रम्ब है उसे अच्छे से इस पे लगा देना है। तो ब्रेड क्रम्ब आप जो ब्रेड होते हैं ना उनसे भी बना सकते हो। जो ब्रेड होते हैं उन्हें बस जार में डालो और उसका एक पेस्ट बन जाएगा, उसे आप यूज़ कर सकते हो। तो इसी तरह से आपको दूसरे भी जो कटलेट्स हैं वो बना लेने हैं। सिंपली आपको एक टिक्की बनानी है और उसे इस तरह से टैप करते हुए कर लेना है और सीधा उसे स्लरी में डिप करना है और उसके ऊपर एक कोटिंग कर देनी है ब्रेड क्रम्ब की। तो यहाँ पे सीधा ऐसे ही आपको सारे यहाँ पर बना लेने हैं। तो ब्रेड क्रम्ब अच्छे से लगाना, अगर अच्छे से नहीं लगाओगे तो वो अच्छे से फॉर्म नहीं हो पाएंगे। तो यहाँ पर मैंने सारे जो कटलेट्स हैं वो बना लिए हैं और अब करते हैं इन्हें फ्राई। तो फ्राई करने के लिए यहाँ पर मैंने ऑयल गरम कर लिया है और यहाँ पर थोड़ा सा ब्रेड क्रम्ब डाला है ताकि ऑयल रेडी है या नहीं ये देखने के लिए। तो हमारा ऑयल यहाँ पर रेडी है। तो एक एक करके सारे जो कटलेट्स हैं उन्हें यहाँ पर ऑयल में डाल लेना है और गोल्डन फ्राई होने तक यहाँ पर वेट करना है। तो जैसे ही हमारे जो कटलेट्स हैं वो एक साइड से गोल्डन फ्राई हो जाएं तो इन्हें पलट लेना है। तो आप पकौड़े भी बनाते हो और ब्रेड मतलब काफ़ी सारी चीज़ बनाते हो, उसमें आपको पता ही होगा कि गोल्डन कलर जो फ्राइड आपके जो नाश्ते होते हैं वो बहुत बढ़िया लगते हैं और आप इसे गोल्डन ही रखना। और जैसे ही ये दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन हो जाए और कलर भी सेम टू सेम इस तरह का आ जाए, इन्हें बाहर निकाल लेना है। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो कलर है वो बिल्कुल अच्छा आ चुका है। तो बस इन्हें जैसे ही फ्राई हो जाए बाहर निकाल लेना है। तो इन्हें थोड़ी देर तक कढ़ाई के साइड में रखें ताकि जो इनका एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए और उसके बाद इन्हें किचन टॉवल पर निकाल लें ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। तो इसी तरह से आपको जो बचे हुए यहाँ पर कटलेट्स हैं उन्हें भी फ्राई कर लेना है, लेकिन करना सावधानी से। तो यहाँ पर मैंने निकाल लिया और ये देखो आप, है ना बिल्कुल बढ़िया। और खाने में तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी है। ये देखिए आप, गर्मा गर्म बिल्कुल आप किसी को परोसोगे तो बहुत बढ़िया लगेगा। आपको मैं खा के भी दिखाता हूँ। वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।